आँखों में अचानक फ्लैशेस या काले धब्बे दिख रहे हैं। रेटिना आँख का वो पार्ट होता है जो इमेजेस को ब्रेन तक पहुँचाता है। जब रेटिना अपनी नॉर्मल पोजीशन से अलग होने लगती है, उसे रेटिनल डिटैचमेंट कहते हैं। इसमें फ्लैशेस, फ्लोटर्स या आँखों के सामने पर्दे जैसी शेडो दिख सकती है। ये एक आई इमरजेंसी हो सकती है। डिले करने से विजन परमानेंटली अफेक्ट हो सकती है। टाइमली ट्रीटमेंट और सर्जरी से रेटिना को दोबारा अटैच किया जा सकता है। अगर ऐसे सिम्टम्स फील हो रहे हैं तो आई चेकअप डिले ना करें।